शेतकऱ्यांना सहा मार्चला दिल्ली धडक दहा तारखेला रेल रोकोचा इशारा दिलेला आहे शेतकऱ्यांचा हमी भाव शेतकऱ्यांचे प्रश्न आहेत दहा वर्ष नरेंद्र मोदी हे या देशाचे पंतप्रधान आहेत दोन हजार चौदा दोन हजार एकोणीस या दोन्ही वेळेला नरेंद्र मोदी यांनी वचन दिलं होतं शेतकऱ्यांना की हमी संदर्भात निर्णय घेऊ शेतकऱ्यांना त्यांच्या मालाचा हमी भाव मिनिमम सपोर्ट प्राईज एम एस पी भाजपा सरकार हे मोदी की गॅरंटी देऊ शेतकऱ्यांचं उत्पन्न डबल दुप्पट किसानो का इन्कम डबल हे मोदी गॅरंटी दस साल के बाद बी दहा वर्षानंतर सुद्धा एकही एक गॅरंटी शेतकऱ्यांच्या बाबतीत पूर्ण झाली नाही उलट शेतकऱ्यांवर तीन काळे कायदे लादण्याचा प्रयत्न झाला शेतकऱ्यांच्या जमिनी या कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगच्या माध्यमातून भारतीय जनता पक्षाला देणग्या देणारे बडे उद्योगपत्यांच्या घशात घालण्याचा प्रयत्न झाला शेतकरी जेव्हा न्याय मागण्यासाठी पुढे येता आले तेव्हा त्यांच्यावर अश्रुधुराच्या नळकंडा आणि गोळ्या चालवण्यात आल्या ही मोदींची गॅरंटी नरेश टिकैत यांच्या नेतृत्वाखाली आंदोलन झालं दोन हजार वीस साली तेव्हा सातशे वीस शेतकऱ्यांना मृत्यू पत्करावा लागला कालच्या आंदोलनामध्ये चार शेतकरी मृत्यू पावले आता उद्याच्या आंदोलनामध्ये जे दिल्लीत शेतकरी येणार आहेत मिनिमम सपोर्ट प्राईज या मुख्य मागणीसाठी तेव्हा तुम्ही त्यांच्यावरती रणगाडे चालवणार का देशातला शेतकरी वर्गाचा आवाज हे शेतकरी उठवतायत आणि त्यांच्या मागण्या अत्यंत सामान्य आहेत नरेंद्र मोदी हे दोन्ही निवडणुकामध्ये शेतकऱ्यांच्या बाबतीत फसवणुकीची भूमिका घेत होते हे आता स्पष्ट झालंय म्हणून देशातला शेतकरी हा अस्वस्थ होऊन रस्त्यावर उतरलाय दिल्लीत राजधानीमध्ये त्याला येऊ दिलं जात नाही राजधानी काय भारतीय जनता पक्षाच्या मालकीची आहे की काय हा राजधानी देशाची आहे प्रत्येक नागरिकाची आहे आणि प्रत्येकाला देशाच्या राजधानीत येऊन आपले प्रश्न मांडण्याचा अधिकार आहे दिल्लीमध्ये ब्रिटिशांचाही दरबार भरत होता आणि शेतकरी ब्रिटिशांच्या दरबारात सुद्धा आपली मागणी जाऊन मांडत होते महात्मा फुले यांचं नाव आपण घेता महात्मा फुल्याने तर ब्रिटिशांच्या दरबारात जाऊनच शेतकऱ्यांच्या व्यथा मांडलेल्या आहेत शेतकऱ्यांचा आसूड काढला आहे पण या मोदींच्या काळामध्ये शेतकऱ्यांना त्यांचा त्यांचे प्रश्न मांडता येत नाहीत देशाच्या राजधानीत जाता येत नाहीत मुंबईत येता येत नाही ही अत्यंत गंभीर गोष्ट आहे म्हणून आम्ही आज सगळ्या चर्चा करू शेतकऱ्यांच्या आंदोलना विषयी आणि त्यानंतर काय करायचं पाहू रेल्वे पूरे हिंदुस्तान में और दिल्ली में उनको जाने नहीं दे रहा है क्या कहना चाहेंगे देखो दिल्ली देश की राजधानी है और अगर हमारा किसान बेरोजगार मजदूर जो समस्या से पीड़ित है वो देश के राजधानी में जाकर सरकार के सामने न्याय नहीं मांगेगा तो कहाँ जाएगा वो ब्रिटिश काल में दिल्ली में ब्रिटिशों का दरबार भी होता था और वहाँ भी हमारे लोग जाकर अपने न्याय की गुहार लगाते थे लेकिन मोदी जी के सरकार में ये गारंटी है चाहे किसान हो चाहे बेरोजगार हो चाहे गरीब हो चाहे पिछड़ा हो आप राजधानी में नहीं आ सकते और अपनी बात नहीं रख सकते किसान क्यों आ रहा है किसान को एमएसपी चाहिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस और ये मोदी जी की गारंटी थी 2014 से मोदी जी की गारंटी थी किसानों का इनकम डबल किया जाएगा मोदी जी की गारंटी थी जब तक मोदी है तब तक ए, एक भी किसान आत्महत्या नहीं करेगा लेकिन क्या हो रहा है हजारों किसान आत्महत्या पूरे देश में कर रहे जहां वो महाराष्ट्र में आए थे यवतमालशिम में चार दिन पहले महाराष्ट्र में वहां सबसे ज्यादा किसानों ने आत्महत्या की है लेकिन किसानों के परिवार किसान अगर दिल्ली में आकर सरकार के सामने अपनी बात रखना चाहते हैं तो ये गारंटी वाले मोदी जो है वो किसानों को डेथ वारंट निकालते हैं ये गारंटी वाले किसानों को डेथ वारंट निकालते हैं अगर दिल्ली में आ जाएंगे तो आपके ऊपर गोलियां चलेगी आपको मार मारा जाएगा ये सरकार है देश सर, सर, की का पार... तो शर्मा जी का मोदी ने मोदी का कल बयान आया जो प्रधानमंत्री उनका एक कि 2014 पहले जो सरकारें थी उन्होंने जो प्रकल्प है या जो डेवलपमेंट है उसकी नींव नहीं रखी थी और दो हजार चौदह पांच ऐसे प्रकल्प मोदी जी ने दिखाने चाहिए ये मोदी ने किया है मोदी जी ने दस साल में जो सब उद्घाटन किया है उसकी नींव दो हजार चौदह से पहले रखी थी चाहे ब्रह्मपुत्रा वाला हो इतना बड़ा जो ब्रिज का निर्माण किया है चाहे जम्मू वाला हो चाहे डिफेंस के प्रोजेक्ट हो सभी प्रोजेक्ट की शुरुआत 2014 से पहले हुई थी मोदी जी ने काटने तो का काम किया है और कुछ नहीं किया है मोदी जी और उनकी सरकार हमेशा झूठ बोलते आई है और झूठ के आधार पर उनकी सरकार बनी है तो आप कितने झूठ बोलोगे आप दो तीन महीने हैं जितना झूठ बोलने का अपने नशा है आप कर लीजिए उन्होंने बीजेपी ज्वाइन करने के लिए रिजाइन दिया है अगर अगर हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के न्यायमूर्ति महोदय वहाँ चेयर पर बैठे है सिटिंग जज है इस्तीफा देते हैं और किसी पार्टी में शामिल होते हैं उसका मतलब है आप जिस कुर्सी पर बैठे थे वहाँ बैठकर न्याय नहीं कर रहे थे किसी एक पार्टी का, का काम कर रहे थे देखिये प्रकाश अम्बेडकर जी और वंचित बहुजन आघाड़ी के बारे में छह तारीख को हम एक साथ बैठ रहे प्रकाश आम्बेडकर जी भी शामिल वंचित बहुजन आघाड़ी कांग्रेस राष्ट्रवादी कांग्रेस शिवसेना हमें चाहते हैं कि चारों मिलकर एक मजबूत आघाड़ी बने महाराष्ट्र में और जो देश का संविधान खतरे में डाला है मोदी जी ने लोकतंत्र खतरे में है संसद खतरे में है डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की विचारधारा खतरे में है तो प्रकाश अंबेडकर जी ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जिससे ऐसे विचारधारा को ताकत मिले मोदी जी की सरकार डॉक्टर अंबेडकर के विचारधारा को नहीं मानी अंबेडकर जी की विचारधारा दलित शोषित पिछड़े किसान जवान उनके हक के लिए लड़ने वाली उनकी विचारधारा थी लेकिन मोदी लेकिन मोदी जी नहीं कर रहे तो प्रकाश अंबेडकर जी आज हमारे साथ है और संविधान को बचाने के लिए हमारे साथ रहेंगे मायावती तो जैसा नहीं करेंगे मुझे मालूम है मायावती के ऊपर एक ठप्पा बैठा है कि ये बीजेपी को मदद करती है दलित पिछड़ों को गुमराह करती है ऐसा ठप्पा मायावती जी के ऊपर है और मुझे विश्वास है अंबेडकर के जो वंशज है प्रकाश अंबेडकर जी वो ऐसा कभी नहीं करेंगे वो पूरे दलित पिछड़ों के साथ वंचितों के साथ एक ताकत खड़ी करके महाविकास आघाड़ी के साथ आएंगे और देश के तानाशाह के खिलाफ आवाज़ उठाएंगे तुमचं काय आहे आंबेडकर म्हणतात की अजूनही आमच्यामध्ये संभ्रम निर्माण झालेला आहे आणि पवार म्हणताय सहा मार्च पर्यंत प्रकाश आंबेडकर हे सन्मानिय नेते आहेत वंचित बहुजन आघाडीचे आमचा आणि त्यांचा उत्तम संवाद सुरू आहे प्रत्येकाला आपला पक्ष वाढावा आपल्या कार्यकर्त्यांना उमेदवारी मिळावी यासाठी काही गोष्टी कराव्या लागतात आम्हीही करतो तेही करतात आमच्यामध्ये हुकुमशाही विरुद्ध लढण्याच्या संदर्भात कोणते मतभेद नाहीत मग ते माननीय शरद पवार असतील माननीय उद्धव ठाकरे साहेब असतील नाना पटोले असतील किंवा बाळासाहेब थोरात असतील काँग्रेसचे नेते कोणी असतील आमचं सगळ्यात पहिलं ध्येय आहे महाराष्ट्र आणि देश हा हुकुमशाही मुक्त करायचा भारतीय जनता पक्षानं डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांची विचारधारा त्यांनी निर्माण केलेलं संविधान हे पायधळीत तुडवण्याचं काम सुरू केलं आहे सगळ्यात आधी संविधान पायदळीत तुडवणाऱ्याचे पाय खाली खेचून त्यांना सरकारमधून खाली खेचलं पाहिजे ही प्रकाश आंबेडकरांची भूमिका आहे आणि त्यासाठी सगळ्यांच्या एकेची वज्रबूट आवश्यक आहे आम्ही उद्या सहा तारखेला एकत्र बसतो आहोत आणि मला खात्री आहे की प्रकाशजी हे राष्ट्रीय प्रवाहात सामील असल्यामुळे पूर्णपणे देशाच्या, जनमानसाचा अंदाज घे माहिती घेउ इंडिया आघाड़ी महाविकास आघाड़ी सोबत रहती है बीजेपी के नेता जैसे हिमांत शर्मा लोग तो ये कह रहे हैं कि 2024 के बाद कांग्रेस पार्टी टुकड़ों टुकड़ों में बढ़ जाएगी और उनका कोई वजूद नहीं ये टुकड़े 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 जमा करके अपने इंडिया बना रहे अगर भारतीय जनता पार्टी में हिम्मत तुकड� होती तो अपने बोलबती को चुनाव लड़ते चार सौ पार ये चार सौ पार का नारा जो आप दे रहे हो ना टुकड़े टुकड़े एक साथ कर उसको तोड़ो उसको तोड़ो उसको तोड़ो उसको तोड़ो ये तोड़बाज पार्टी है ये सब तोड़ तोड़कर पार्टी बना रहे हैं और चार सौ पार का नारा दे रहे हैं जरा उनको बोलिए अपना पार्टी का इतिहास समझ ले आप कांग्रेस से आए हैं आपको कांग्रेस का इतिहास ज्यादा मालूम है बीजेपी को इतिहास समझने में आपको थोड़ा टाइम लगेगा प्रियंका गांधी मुझे मालूम नहीं अगर प्रियंका जी चुनाव इस बार चुनाव लड़ती है देश के किसी भी चुनाव क्षेत्र से तो इंडिया गठबंधन को उनका उनका फायदा होगा राहुल जी हो प्रियंका जी हो सोनिया जी ये तीन ऐसे नेता हैं कहाँ से भी चुनाव लड़े वो तो जीत जाएंगे और उसका फायदा हमारे गठबंधन को जरूर होगा अगर प्रियंका जी देव दमन से चुनाव लड़ना चाहते है तो इनका पार्टी का निर्णय है अगर यूपी से चुनाव लड़ना चाहते उनका पार्टी का निर्णय है लेकिन चुनाव के मैदान में प्रियंका जी उतरेंगे तो उसका फायदा जरूर होगा महाराष्ट्र में से किसी का नाम नहीं है वो लिस्ट में कल उद्धव ठाकरे साहब ने उस बारे में बात की है कि कुशंकर का नाम आ सकता है पवन सिंह का नाम आ सकता है ये सब टेंटेड लोग हैं लेकिन महाराष्ट्र से नितिन गडकरी जी का नाम पहले लिस्ट में नहीं आना ये उनका अपमान है महाराष्ट्र का भी अपमान है वो बहुत ही स्पष्ट वक्ता है बहुत ही प्रामाणिक नेता है हम सबको बुरा लगा कि नितिन जी का नाम नहीं है पहले लिस्ट में क्या होगा मुझे मालूम नहीं देख लेंगे चले धन की वजह से